अभी हैं बाराबंकी के झरना में, जो कि बरगढ़ जिला में है, उड़ीसा में। बहुत ही सुंदर देख सकते हैं आप बाराबंकी का यह झरना। मेरे पीछे ये बहुत बड़ा चट्टान है, ये देखिए बिल्कुल गुफा बना हुआ है। ये देखिए बेहतरीन, लोग यहाँ आते हैं मस्ती करने के लिए, नहाने के लिए। आप भी आइए।